أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله من يومنا هذا إلى لقاء الله أما بعد فقد قال الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عزیزان گرامی, دنیا و آخرت میں ہماری نجات اور سرخروئی کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ راستہ ہے تقویٰ. اسی دولت تقویٰ سے مالا مال ہونے کے لیے اللہ نے ہماری ہدایت و رہنمائی کے لیے 124,000 انبیاء بھیجے. واجبات و محرمات و مکروہات و مستحبات کی شکل میں قوانین کا مجموعہ بنا کر کے ہمیں دیا. کچھ عبادتوں کو ہم پر فرض کیا. ان سب کا ایک ہی مقصد ہے, وہ مقصد یہ ہے کہ ہم زیور تقویٰ سے آراستہ ہو سکیں. ماہ رمضان میں اللہ نے ہم پر روزہ واجب کیا, اپنی وہ خاص عبادت جسے اللہ نے خود اپنی طرف نسبت دی اور جس کی جزا خود اپنے کو قرار دیا. الصوم لی وانا اجزا بہی, روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا ہوں. اس کا سبب بھی اللہ نے تقویٰ ہی قرار دیا. اس کا فلسفہ روح ہے روزہ, فلسفہ روزہ تقویٰ ہے. کیا ہے تقویٰ؟ حقیقت تقویٰ کیا ہے؟ کیسے ہم اس بات کا فیصلہ کریں کہ آیا ہم یہ دولت ہمارے پاس آئی یا نہیں آئی؟ یہی جاننے کے لیے مولا کائنات کے عظیم صحابی حمام مولا کی خدمت میں آئے اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ مولا, وہ افراد جو دولت تقویٰ سے مالا مال ہیں, وہ افراد جن کے وجود میں تقویٰ پایا جاتا ہے, جن کے وجود میں تقویٰ رچ بس گیا ہے, جنہیں ہم متقین کے نام سے یاد کرتے ہیں, ان کے اوصاف بیان فرمائیے. مولا کائنات نے ان کے شدید اصرار کے بعد 110 صفات بیان کی ہے. مولا نے تقوی کے لیے اور متقین کی جو پہلی صفت بیان کی تھی وہ یہ تھی کہ فالمتقون فیہا ہم اہل الفضائل, صاحبان تقوی وہ ہیں جن کے اندر تمام فضائل, تمام فضیلتیں اکٹھا ہو گئی ہیں. منطقہم الصواب, وہ جب زبان کھولتے ہیں تو صرف حق و صداقت کی ہی بات کرتے ہیں. وَمَلْبَسُهُمُ الْاِقْتِصَادِ, اور ان کا لباس اقتصاد ہے. ان کے لباس میں اعتدال اور میانہ روی پائی جاتی ہے. لباس کا ایک حقیقی معنی ہے اور کچھ مجازی معنی ہے. مولا جو فرما رہے ہیں کہ ان کا لباس میانہ رو ہے, ان کے لباس میں اعتدال پایا جاتا ہے, یا مولا نے لباس سے کیا مراد لیا ہے؟ آیا لباس کا حقیقی معنی مراد لیا ہے یا لباس کا مجازی معنی مراد لیا ہے یا دونوں معنی مراد ہیں؟ حقیقی معنی کیا ہے اس کا اور مجازی معنی کیا ہے؟ دیکھیے, عربی زبان میں
भी है और दूसरी जबानों में भी बहुत से ऐसे अल्फाज होते हैं जिनका एक हकीकी माना होता है और कुछ मजाजी मानी होते हैं। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ शेर उर्दू में शेर का एक हकीकी माना है। शेर का हकीकी माना क्या है? वो ताकतवर चीर फाड़ खाने वाला दरिंदा जो किसी पे रहम नहीं करता। और एक इसका ये जो है मजाजी माना है। मजाजी माना शेर का क्या है? बहादुर। हम कहते हैं हमने शेर देखा। शेर देखा अगर हकीकी माना मुराद हो तो यानी हमने उस जानवर को देखा, और अगर मजाजी माना मुराद लेंगे तो यानी हमने बहादुर को देखा, दिलेर को देखा। तो अक्सर अल्फाज वो हैं जिनका एक हकीकी माना होता है और एक ये जो है मजाजी माना होता है। इसी तरह से लफ्ज लिबास भी है। लिबास के भी यहां दो माना मुराद हो सकते हैं। एक हकीकी माना, हकीकी माना वही कपड़ा जो हम पहनते हैं, ये उसका लिबास का जो है वो हकीकी माना है। और कुछ उसके ये जो है आप ये जो है मजाजी मानी है। कुरान मजीद में लफ्ज़ लिबास हकीकी और मजाजी दोनों मानी में इस्तेमाल हुआ है, अलग अलग आयतों में। एक आयत में हकीकी माना में इस्तेमाल हुआ है और कुछ आयतों में ये जो है मजाजी माना में इस्तेमाल हुआ है। अर्ज किया कि इसका हकीकी माना क्या है? कपड़ा जिसे पहनकर हम अपना तन ढांकते हैं और अपने को सर्दी गर्मी से महफूज रखते हैं। कुरान मजीद में सूरह आराफ की आयत 26 में इरशाद होता है, या बनी आदम कद अनजलना अलैकुम लिबासन, قَدْ أَنزَلْنَا عَلَيْكُمْ لِبَاسًا يُوَارِي سَوْآتِكُمْ وَرِيشًا। اے بنی آدم ہم نے تمہارے لیے لباس یعنی کپڑا نازل کیا ہے۔ اس کپڑے کا کام یہ ہے کہ وہ تمہارے بدنما حصوں کو چھپا بھی دیتا ہے، وریشہ اور تمہاری زینت کا بھی سبب بنتا ہے۔ ہم نے تمہیں لباس دیا ہے اپنا بدن ڈھاکنے کے لیے بھی और अपने जिस्म पर जीनत पैदा करने के लिए भी। खब इस आयत में लिबास से मुराद यही हकीकी माना है, मगर इसके अलावा मजाजी माना भी हैं। ये जो हकीकी माने का लिबास है यानी कपड़ा, इस लिबास के तीन फायदे हैं। पहला फायदा यह है कि इंसान के बदन के बदनुमा हिस्से को ये छुपा देता है। दूसरा इसका फायदा यह है कि इंसान को सर्दी गर्मी और बहुत से नुकसानात से महफूज रखता है। और तीसरा इसका फायदा यह है, जिसकी खासियत यह है कि इंसान के बदन को खुशनुमा बना देता है, इंसान के बदन को जीनत अता कर देता है। ये तो इसका लिबास का हकीकी माना था। लेकिन कुरान मजीद में तीन मकामात पर तीन मुख्तलिफ मजाजी मानी में भी लफ्ज लिबास को इस्तेमाल किया गया है। सूरह फुरकान आयत 48 में इरशाद होता है, वहुवल्लज़ी जअला लकुमुल लैला लिबासा वन्नौमा सुबाता वजअलन नहारा नुशूरा। अल्लाह वही है, अल्लाह उसी हस्ती का नाम है, वो वही हस्ती है, वही जात है जिसने तुम्हारे लिए रात को लिबास बनाया है। वन्नौमा सुबाता, और रात को तुम्हारे आराम का जरिया करार दिया है। वजअलन नहारा नुशूरा, और दिन को तुम्हारे तहर्रुक और जिंदगी का जरिया करार दिया है। इस आयत में रात को मजाजन लिबास कहा गया है। हकीकतन लिबास लैल जो है ये लिबास नहीं है, मजाजन इसे लिबास कहा गया है। क्योंकि जिस तरह से लिबास हकीकी माने वाला लिबास छुपाने का काम करता है, ढांपने का काम करता है, इसी तरह से रात भी छुपा लेती है, तमाम चीजों को रात ढांप देती है ताकि इंसान आराम कर सके।
अगर रात न होती तो शायद बहुत से अफराद हिर्सो तमा में मुबतला होकर रात में भी आराम करने के बजाय कामकाज में मसरूफ होकर खुद को हलाक कर बैठते। सूरह आराफ आयत 26 में लफ्ज़ लिबास दूसरे मजाजी माना में इस्तेमाल हुआ, इरशाद होता है वल्लिबास तक्वा ज़ालिका खैर, तकवे का लिबास कि ये लिबास तमाम लिबासों से बेहतर है, क्योंकि तकवे में भी लिबास की वो खसूसियतें पाई जाती हैं। जो खसूसियतें लिबास हकीकी माने वाले लिबास में है वही खसूसियत तकवे में भी पाई जाती है, इसलिए तकवे को मजाजन लिबास से ताबीर किया गया। तकवे जिस तरह से लिबास इंसान को खतरात से महफूज करती है सर्दी गर्मी और नुकसानात से, इसी तरह से तकवा भी मुत्तकी इंसान को फर्दी और इज्तमाई खतरात से बचाता भी है। और जिस तरह से कपड़ा इंसान को जीनत बख्शता था, यह तकवा भी मुत्तकी को जीनत अता करता है। जेवर तकवा से आरास्ता इंसान की तरफ लोगों की निगाहें खिंचती हैं और उसको लोग अच्छी निगाह से देखते हैं। सूरह बकरा आयत 187 में इरशाद होता है वहुन्ना लिबासुन लकुम व अंतुम लिबासुन लहुन्ना। इस आयत में मजाजन शौहर को भी लिबास करार दिया गया है और बीवी को भी लिबास करार दिया गया है। इरशाद होता है कि हुन्ना लिबासुन लकुम, तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास हैं, व अंतुम लिबासुन लहुन्ना और तुम उनके लिए लिबास हो। खूब चूंकि यहां भी लिबास की खसूसियत पाई जाती है, जो हकीकी माना वाला लिबास है वही खसूसियतें यहां पर शौहर और बीवी में भी पाई जाती हैं, लिहाजा कुरान ने इनको लिबास करार दिया। लिबास की खसूसियत क्या है? यहां पर लिबास का काम यह था बदन के ऐब को छुपाना, यहां पर भी शौहर और बीवी का फरीजा है एक दूसरे के अयूब को छिपाना, दूसरों की निगाहों से उनकी खताओं को महफूज रखना और बचा लेना, एक दूसरे को लफ्जिशों से बचाने का जरिया है ये दोनों, एक दूसरे को बदकारी के गुनाहों से बचाने का वसीला बन जाते हैं, एक दूसरे को जिनसी लफ्जिशों से महफूज कर देते हैं और बहुत सी उन मुश्किलों में बाहमी मशवरे से गिरफ्तार होने से बचा लेते हैं जिनमें मशवरे की जरूरत होती है। इनसे बेहतर मुशीर कौन हो सकता है? और ये दोनों एक दूसरे के लिए जीनत भी हैं। कहा जाता है ना, ये फलां की बीवी हैं, ये फलां के शौहर हैं। अगर शौहर कोई नामवर शख्स है तो उसकी नामवरी बीवी की भी नामवरी का सबब बन जाता है, तो गोया शौहर बीवी को जीनत अता कर रहा है। इसी तरीके से इसका बरक्स तो कुरान मजीद में यहां तीन मकामात पर लफ्ज लिबास को मजाजन इस्तेमाल किया गया, रात के माना में इस्तेमाल किया गया, तकवा के माना में इस्तेमाल किया गया और जनो शौहर के माना में लिबास का इस्तेमाल किया गया। मौला ने यहां पर दूसरा लफ्ज व मलबसों हम इक्तसाद, तो लिबास के बारे में गुफ्तगू हो गई कि लिबास का माना क्या है, लिबास से मफहूम क्या है। दूसरा लफ्ज है इक्तसाद, मलबसों हम इक्तसाद, उनका लिबास इक्तसाद है। मौला ने यह दूसरा लफ्ज इक्तसाद इस्तेमाल किया, इसका माना है एतदाल और मियाना रवि। इस जुमले के मफहूम को वाजह करने के लिए कि मौला कहना क्या चाहते हैं, उनका लिबास इक्तसाद है, उनका लिबास मियाना रवि है, उनका लिबास एतदाल है, मकसूद क्या है मौला का, इसे वाजह करने के लिए छोटी सी चंद जुमलों पर मुश्तमिल एक तमहीद की जरूरत है। देखिए, हम जिस दुनिया में सांस ले रहे हैं वो बहुत ही मुनज्जम सिस्टम के तहत चल रही है। इस कायनात का निजाम और डिसिप्लिन मुसल्लमा उसूलों कवानीन की रियायत का पाबंद है।
अगर जर्रा बराबर भी इन कवानीन से इनहराफ हो जाए तो ये कायनात तबाह हो जाएगी। इन्हीं कवानीन में से एक कुवतों का तवाजुन और एतदाल का कानून है। मुख्तलिफ कुवतें हैं, उनमें तवाजुन और एतदाल का बाकी रहना। मिसाल के तौर पर, जब से ये जमीन सूरज से अलहदा हुई है, दो गर्दिश और दो कुवतों की हुकूमत उस पर कायम है। एक गर्दिश हरकत वज़ई है, यानी जमीन खुद अपने मरकजो महवर के इर्द गिर्द भी घूमती रहती है, जिसकी वजह से रात दिन वजूद में आते हैं। और एक हरकत इंतकाली है, यानी जमीन सूरज का तवाफ करती रहती है, जिसकी वजह से साल और महीने वजूद में आते हैं। ये दो, ये जो है दो गर्दिशें हो गई और दो कुवतें भी हाकिम हैं। दो कुवतों में से एक कुवत कुवत जाज़िबा है, जिसके जरिए सूरज जमीन को अपनी जानिब खींचते रहता है, और दूसरी कुवत मरकज से फरार की कुवत है, जो जमीन को सूरज के करीब आने और जलकर राख होने से बचाती है। अगर यह कुवत न होती तो सूरज जमीन को खींच लेता अपनी तरफ कुवत जज्बा की बिना पर, लेकिन ये जो मरकज से फरार करने की कुवत है, यह जमीन को ढकेल करके सूरज से दूर रखने की कोशिश करती है। इन दोनों कुवतों के दरमियान तवाजुन एतदाल कायम रहने ही की वजह से जमीन एक मुकर्ररा फासले से सूरज के गिर चक्कर लगा रही है। अगर इस तवाजुन और एतदाल में जर्रा बराबर भी फर्क आ जाए तो यह जमीन तबाह बर्बाद हो जाएगी। अगर कुवत जाज़िबा में थोड़ा इजाफा हो जाए तो जमीन सूरज की तरफ खिंचकर जल के राख हो जाएगी, और अगर मरकज से फरार की कुवत बढ़ जाए तो जमीन सूरज से मजीद दूर होकर ठंडक से जम जाएगी, फ्रीज हो जाएगी। यही हाल दूसरे सैयारों का भी है। तो वो निजाम, वो सिस्टम और वो कुवतें जो हाकिम हैं इस कायनात के ऊपर, अगर उसमें एतदाल न हो, अगर उसमें तवाजुन न पाया जाए, तो इस कायनात का बाकी रहना मुहाल है। खूब इस वजाहत और इस तौजीह के बाद अब आइए मौला के उस जुमले को देखते हैं, वह मलबसो होम इक्तिसाद। अब इसका माना ज्यादा समझ में आ सकता है, इसका मफहूम ज्यादा वाजे हो सकता है। इस जुमले की दो तरह से तफसीर बयान की जा सकती है। अव्वल ये कि लिबास से मुराद क्या है। अव्वल ये कि लिबास से मुराद यही हकीकी माना है, यानी ये कपड़ा जो हम पहनते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि मुत्तकीन वो हैं जो लिबास और कपड़े में मियाना रवि को अपना शियार बनाते हैं, न जर्क बर्क और महंगे कपड़ों के पीछे भागते हैं और न फटे पुराने गंदे नफरत अंगेज कपड़ों में रहते हैं। कपड़ा इंसान की मादी जरूरियात का एक हिस्सा और उसके अखराजात का एक शोबा है, लिहाजा ये कहा जा सकता है कि जिंदगी की दूसरी जरूरियात और दूसरे अखराजात में भी साहिबान तकवा का यही हाल है। यानी वो सिर्फ कपड़े में एतदाल और तवाजुन बरकरार नहीं रखते, बल्कि जो भी उनकी जिंदगी है, खाना उनकी एक जरूरत है, मकान उनकी एक जरूरत है, वो कपड़े में भी तवाजुन और एतदाल को बरकरार रखते हैं, वो खाने में भी तवाजुन और एतदाल को बरकरार रखते हैं, मकान के सिलसिले में भी तवाजुन और एतदाल को वो बरकरार रखते हैं, वो अपनी जरूरियात को पूरा करने में एतदाल का दामन हाथ से नहीं छोड़ते, जिंदगी के अखराजात मियाना रवि से पूरा करते हैं, ना इसराफ करते हैं और ना बुखल से काम लेते हैं।
म्याना रवि से काम लेने की वजह से वो गुर्बत और तंदरुस्ती का शिकार भी नहीं होते। मौलाए कायनात फरमाते हैं, मा आला इम्रोन इक्तसद, जो शख्स म्याना रवि और इतदाल से अपने अखराजात में काम लेता है वो कभी भी गरीब और तंदरुस्त नहीं होता। मुत्तकीन अपनी जिंदगी का लेवल न गुर्बत और तंदरुस्ती की हद तक गिरा देते हैं कि अल-फक्र अल-मौत अल-अकबर, गुर्बत और तंदरुस्ती आम लोगों के लिए सबसे बड़ी मौत है और नहीं दुनिया की चमक दमक और जर्ब बर्क के चक्कर में पड़ते हैं। वो अक्सर ये जो है लग्जरियत से दूर सादा से सादा जिंदगी बसर करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जिंदगी जितनी सिंपल और सादा होती है उतना ही उसे चलाना आसान होता है, और जितना तामझाम बढ़ जाता है उतना ही उसे संभालना मुश्किल हो जाता है। इंसान की फिक्र में इजाफा हो जाता है, टेंशन में इजाफा होता जाता है। मौला अली के बकौल, अलहम्मो निस्फुल हिरम, फिक्र और टेंशन इंसान को बुढ़ापे की दहलीज पर खड़ा कर देता है, जवानी में उसे बूढ़ा बना देता है। तारीख में यह वाकया मिलता है कि हारून रशीद के बेटे की शादी थी, उसने अपने बेटे की शादी में बहू के सर पर रुपया पैसा निछावर करने के बजाय जमीनों के कागजात निछावर किए, जिस पर किसी गांव किसी देहात की मिल्कियत का परवाना लिखा हुआ था कि वो कागज जिसके हाथ लगता उस गांव का मालिक हो जाता। खूब ऐसी पुरतायुश और लग्जरी जिंदगी हलाल तरीके से फराहम करना तकरीबन नामुमकिन है। हर इंसान की जिंदगी के लिए तीन किस्म के अखराजात का तसव्वुर किया जा सकता है। अव्वल, ये जो है जरूरियात वाले अखराजात, जैसे रोटी कपड़ा और मकान। दूसरे सहूलियात से मुतअल्लिक अखराजात, जैसे फ्रिज, एसी, कालीन, कार वगैरह। तीसरे हवसियात से मुतअल्लिक अखराजात, हवस को पूरा करने वाले अखराजात। खब इनमें वो तमाम नुमाइशी चीजें शामिल हैं, मसलन सफरी सहूलत के लिए हमारे पास कार मौजूद है, लेकिन अब नई मॉडल की गाड़ी मार्केट में आ गई है, उसे हासिल करने के लिए निकल पड़ते हैं। ये ना जरूरत को पूरा कर रही है और ना सहूलत के लिए है, ये हवस है जिसे पूरा करना है। मिसाल के तौर पर फला के पास फला किस्म की कोठी है, हमारे पास क्यों नहीं है? मुकाबलतन कोठी खरीदी जा रही है, मकान खरीदा जा रहा है, जरूरत के तहत नहीं, ना जरूरत के तहत ना सहूलत के तहत। हो मियां बीवी है, जरूरत एक कमरे में पूरी हो जाती है, कोई मेहमान आ जाता है तो परेशानी हो जाती है, दो कमरा हो गया, फिर दूसरा कमरा सहूलत के लिए है। हो बगैर पंखे बगैर एसी की भी जिंदगी बसर हो सकती है, जरूरत पूरी हो गई, अगर एसी या पंखा मौजूद है तो जिंदगी में सहूलत आ जाती है। बस से भी सफर किया जा सकता है, लेकिन बस का सफर थका देने वाला होता है, टाइम ज्यादा सर्फ हो जाता है। अपनी पर्सनल कार अगर हो, थकन कम होगी, परेशानी कम होगी, थोड़ा टाइम की सेविंग हो जाएगी, तो इससे सहूलत होती है। लेकिन एक कार के होते हुए दूसरी तीसरी चौथी पांचवी कार खरीदना, सैटरडे की कार अलग, संडे की कार अलग, मंडे की कार अलग, हर दिन के लिए अलग अलग कार, शादी के लिए अलग कार, मजलिस के लिए अलग कार, सेंटर जाने के लिए अलग गाड़ी, खूब मालूम है कि ये इसका ताल्लुक ना जरूरत के अखराजात से है ना सहूलत के अखराजात से है, ये हवस पूरी करने वाले अखराजात से इसका ताल्लुक है, नुमाइश से इसका ताल्लुक है। फला खासतौर से खवातीन में चीज होती है, फला ड्रेस फला लिबास, मैंने फला की शादी में पहना था,
अब कैसे दूसरे की शादी में भी वही लिबास पहनेंगे, लोग क्या कहेंगे? खूब ये ना जरूरत है ना सहूलत है, ये नुमाइश है, ये हवस की तकबील है। अखराजात का क्या ताल्लुक हवस की तकरीर से है। अखराजात की ये तीसरी किस्म इंसान को इसराफ और तबजीर के गुनाह में मुबतला कर देती है। और अफसोस ये है कि आज दुनिया के अक्सर अखराजात का ताल्लुक इसी तीसरी किस्म से है, और सबसे कम खर्चा पहली किस्म के लिए होता है, यानी जरूरत के लिए, सबसे ज्यादा हवसियात के लिए, और फिर उसके बाद ये जो है सहूलियात के लिए, उसके बाद जरूरियात के लिए। साहिबान तकवा मलबसहुम अल-इक्तिसाद, साहिबान तकवा अपने अखराजात को जरूरियात और किसी हद तक सहूलियात तक महदूद रखते हैं, जिंदगी को कम खर्च बनाने में कोशा रहते हैं, इसीलिए वो मंजिल मकसूद तक पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं। मौला अली फरमाते हैं, तखफ्फु तलहकु, जिंदगी के अखराजात को हल्का बनाओ, मंजिल मकसूद तक पहुंच जाओगे, और अगर हल्का न बनाया तो मंजिल मकसूद तक रसाई हासिल करने में नाकाम रह जाओगे। जिंदगी के तकल्लुफात को कम से कम करने की कोशिश करना चाहिए। फर्ज कीजिए कोई शख्स एक दिन के लिए पहाड़ों की सैर के लिए निकलता है, अगर वो अपने साथ चंद रोटियां, थोड़ा सा सालन और एक बोतल पानी अपने साथ अगर रख ले तो ये उसकी जरूरियात के लिए काफी है। लेकिन अगर कोई अहमक शख्स अपने हमरा 100-150 रोटियां, ढेर सारा सालन, 10-20 बोतल पानी अपने साथ उठा ले तो चंद कदम चलने के बाद ही उसका सांस फूलने लगेगा, थक हार कर एक किनारे पर ढेर हो जाएगा और अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकेगा। वो जो 2 रोटियां लेकर के चला था वो आसानी से पहुंच जाएगा, हल्का फुल्का है, पहाड़ी रास्ता है, चढ़ान है, चढ़ना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन चूंकि उसका बोझ हल्का है उसे चढ़ान में, वो चढ़ने में, सर करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। लेकिन ये जिसने अपने साथ भारी बोझ लाद लिया है वो थक करके एक जगह के ऊपर बैठ जाएगा, और ऐसे शख्स को देखकर सब हंसेंगे, उसका मजाक उड़ाएंगे, लेकिन उसका हम मजाक उड़ाने वालों ही के दरमियान ऐसे अफराद मौजूद हैं जिन्होंने जिंदगी के सफर में अपना बोझ इतना भारी बना रखा है जिसकी उन्हें खबर भी नहीं है। मुत्तकीन के मुत्तकी होने का एक राज यही है कि उन्होंने अपनी जिंदगी के अखराजात का बोझ हल्का रखा है। मलबसहुम अल-इक्तिसाद, वो जिंदगी के अखराजात में मियाना रवि और किफायत शियारी से काम लेते हैं, एतदाल से काम लेते हैं, वो जरूरियात या थोड़े बहुत सहूलियात पर इक्तफा करते हैं, हवसियात की तरफ तो निगाह उठा के भी नहीं देखते। एक तफसीर इस जुमले की यह थी। इस जुमले की एक दूसरी तफसीर यह पेश की जा सकती है कि लिबास से उसका हकीकी माना मुराद नहीं, कपड़ा मुराद नहीं है, बल्कि मजाजी माना मुराद है। लिबास से मुराद सिर्फ ये कपड़ा नहीं है बल्कि जिंदगी के हर अमल में एतदाल और मियाना रवि पाई जाती है। कुरान मजीद ने मुख्तलिफ मकामात पर एतदाल और मियाना रवि का हुक्म दिया है, सिर्फ कपड़े में नहीं, सिर्फ लिबास में नहीं, हर मैदान में, हर फील्ड में कुरान हमें एतदाल और मियाना रवि का हुक्म देता है। सूरह लुकमान की आयत नंबर 19 में है जहां जनाब लुकमान अपने बेटे को नसीहत फरमा रहे हैं कि वक्सिद फी मशयका वगज़ुज मिन सौतिका इन्ना अनकर अल अस्वात लसौतुल हमीर। बेटा रास्ता चलने में मियाना रवि इख्तियार करो, एतदाल रहो, न तेज दौड़ो न सुस्त रफ्तारी का शिकार हो जाओ, दरमियाना रफ्तार से चलो।
अपनी आवाज नीची रखो, क्योंकि मकरूह तरीन आवाज गधे की आवाज होती है। बज़ाहिर इस आयत में रास्ता चलने में इतदाल का हुक्म है, लेकिन इसमें पूरा लाइफ स्टाइल, पूरा तर्ज जिंदगी शामिल हो सकता है। जिंदगी के हर पहलू में इतदाल व मियाना रवि से काम लेने का हुक्म हो सकता है। वो चाहे अकीदे में इतदाल हो, इबादात में इतदाल हो, मईशत में इतदाल हो, खैरात और सदकात में इतदाल हो। सूरह इसरा आयत 29 में इरशाद होता है, वला तजअल यदक मगलूलतन इला उनुकिक वला तबसुतहा कुल्लल बस्त फतक़उदा मलूमन महसूरा। ये खैरात और सदकात में इतदाल और मियाना रवि के सिलसिले में इरशाद होता है कि देखो, अपने हाथों को गर्दन से ना बांध लो, यानी हाथ गर्दन से बंधा है, अब कोई मांगने आता तो दें कैसे, हाथ तो हमारे बंधे हुए हैं। किसी साहिल की मदद को तैयार नहीं होते, किसी कार्य खैर में एक पैसा खर्च करने को तैयार नहीं होते, ऐसे न बनो। वला तबसुत कुल्लल बस्त, और ऐसा भी ना हो कि जब खैर खैराज करने चले तो जो कुछ है सब झाड़ू लगा करके उसे दे दिया, अपनी फैमिली अपने कुनबे के अखराजात के लिए कुछ बाकी नहीं रखा। कि अगर ऐसा करोगे फताक ओदा मलूमा महसूरा, तो तुम घर में सर झुका करके बैठे रहोगे इस हालत में कि लोग तुम्हारी मजम्मत भी करेंगे, मलामत भी करेंगे, और तुम आजिज़ो नातवा भी हो जाओगे अपनी जिंदगी के अखराजात को पूरा करने के लिए। तो ना बिल्कुल से हाथ बांध लो, किसी की मदद ही ना करो, और ना ये कि जो कुछ है वो सब लुटा दिया। अलबत्ता एक बात याद रखिए, इस्लामी तहजीब में, इस्लामी निज़ाम अकदार में एक खास कदर का नाम है ईसार। ईसार को बहुत ही अहमियत दी गई इस्लाम में, बड़ा सवाब है इसका। ईसार क्या होता है? ईसार ये होता है कि खुद भूखे रह जाए, दूसरे का पेट भर दे, यानी अपनी जरूरत का ख्याल न रखें। देखिए, इस्लाम का जो माली जिहाद है ये चार हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहला हिस्सा है खुम्स ज़कात, जो सबसे निचला हिस्सा है। उसके बाद है इन्फाक, उसके बाद है मुआसात, सबसे ऊपर है ईसार। खुम्स ज़कात मालूम है, मिसाल के तौर पर अगर हमारे पास $10,000 की सेविंग हो गई साल में, तो हमने उसमें से $2,000 बनवाने खुम्स निकाल दिया, $8,000 फिर भी हमारे पास बाकी रह गया। ये तो खुम्स का हुक्म है, जो कि वाजिब है। ज़कात भी ऐसे ही है, कुछ फीसद कुछ परसेंट हर एक का अलग अलग है, गल्लात का अलग है, सोने चांदी का निसाब अलग अलग है, कुछ परसेंट ही देना है, बकिया अपने पास ये जो है बचा लेना है। और इन्फाक किसे कहते हैं? इन्फाक जो है वो ये है कि जो हमारे पास अपने खर्च के बाद एक्स्ट्रा बाकी बच गया। कुरान मजीद में है, यसअलून का माला युनफिकून, मेरे हबीब ये आपसे आके पूछते हैं हम क्या इन्फाक करें, क्योंकि कुरान मजीद में इन्फाक का जा बजा हुक्म है। कुलिल आफ, इनसे कह दीजिए जो हमारे पास एक्स्ट्रा है, यानी अगर हमने आज $100 कमाया है और $50 में हमारा खर्च पूरा हो जाता है आज का, फैमिली छोटी है, अफराद कम हैं, अकेले हैं, $50 में हमारा खर्चा पूरा हो जाता है, 50 जो बच गया है इसे खैरात कर दो, इसे इन्फाक कहते हैं। तीसरा मरहला, तीसरा दर्जा जो है वो है मुआसात। मुआसात क्या है? दूसरों के दुख दर्द में शरीक होना और दूसरों को अपनी खुशी में शामिल कर लेना, यह है मुआसात। हमारे पास $100 है और $100 हमारा खर्चा है आज का, इजाफा कुछ नहीं बचने वाला है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। हमारा एक बरादर मोमिन, वो भी भूखा है, उसकी भी जरूरियात है। मुआसात यह है कि $50 उसे दे दें, $50 आधी अपनी जरूरियात को पूरा कर दे, आधी उसकी जरूरत को पूरा कर दे। उसे हमने अपनी अपने पैसे में शामिल कर लिया, हम उसकी तकलीफ में शामिल हो गए। यह है मुआसात, और यही शियों की पहचान भी करार दी गई। इसके ऊपर है ईसार।
इशार ये है कि हमने $100 कमाया, हमारी जरूरत भी $100 है, हमारा बरादर मोमिन उसे भी $100 की जरूरत है, हमने ये $100 का $100 उसे दे दिया, खुद फाके से रह लिए, ये इशार है। तो और इसको इस्लाम ने अहमियत दी है, कुरान की आयत है, वयुसिरून अला अनफुसहिम वलौ काना बिहिम खसासा, हमारे कुछ बंदे ऐसे भी हैं कि वो दूसरों को अपने ऊपर मुकद्दम रखते हैं जबकि खुद उन्हें उसकी जरूरत है। तो यहां पर कसीदा पढ़ा जा रहा है, इधर मौला फरमाते हैं या कुरान की खुद आयत भी कह रही है कि खैर खैरात में इतना आगे ना चले जाओ कि साहब जो कुछ है सब ये जो है वो जो है वह कुर्बान कर दिया, पूरे का पूरा दे दिया, ऐसा भी ना करो बल्कि एतदाल और मियाना रवि से काम लो, कुछ दो कुछ बाकी रखो। तो क्या इन दोनों आयतों में टकराव है, तजाद है? नहीं, इसमें टकराव और तजाद नहीं है, ये मियाना रवि और एतदाल जो कहा गया है खैर व खैरात में ये आम उसूल है, उमूमी कानून है, जनरल कानून है। ये ईसार जो है खास और इस्तिस्नाई हालत के लिए, सबके लिए नहीं है। ईसार की मंजिल पर फायज होने के लिए अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलाम जैसा कलेजा चाहिए, जिगर चाहिए, ये हर एक की बस की बात नहीं है। आम लोगों के लिए जो कानून है वो वही एतदाल और मियाना रवि का कानून है। ईसार उन लोगों के लिए है जो ईमान के आला दर्जे पर फायज हों। एतदाल और मियाना रवि के मुतालिक जब किसी ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि मौला एतदाल क्या है, तो आपने एक मुट्ठी मिट्टी उठाई, उसे सख्ती से बंद कर लिया, कुछ मुट्ठी से गिरने ना पाए, फरमाया ये बुखल है, ये बुखल है, और इस्लाम की निगाह में ये मज़मूम है, ममनू है। दूसरी मरतबा फिर आपने मिट्टी उठाई और सारी मिट्टी अपनी हथेली से गिरा दिया, इमाम ने फरमाया कि ये इफरात है, ये इफरात है, इस्लाम ने इसकी भी इजाजत नहीं दी है, ये भी इस्लाम में ममनू है मगर एक खास हालात में। उसके बाद इमाम ने तीसरी मरतबा मुट्ठी में मिट्टी उठाई और जरा सी मुट्ठी खोल दी, जिसकी बिना पर थोड़ी थोड़ी मिट्टी गिरने लगी, इमाम ने फरमाया यही एतदाल है, इसी चीज का हुक्म अल्लाह ने दिया है। इस्लाम ने जिंदगी के हर अभ्यास किया कि मलबसोहम का एक माना यह है कि हर जिंदगी के हर मैदान में एतदाल, न सिर्फ कि मौला ने यहां कहा है बल्कि कुरान की आयतों में भी है, इस्लामी कानून भी यही है। इस्लाम ने जिंदगी के हर मैदान में एतदाल से काम लेने का हुक्म दिया है। चुनांचे सूरह बकरा आयत 143 में इरशाद होता है, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसता लितकूनु शुहदा अलन्नास वयकूनु रसूल अलैकुम शहीदा। अल्लाह ने तुम्हें दरमियानी उम्मत करार दिया, उम्मत वसत करार दिया है, एतदाल और एतदाल पसंद और मियाना रौ उम्मत करार दिया है। तुम्हारे यहां ना इफरात है ना तफरीत है, ना अकीदे में इफरात है ना अमल में इफरात है, ना इक्तसादियात में इफरात है ना इबादात में इफरात है, ना खैर व खैरात और सदकात में इफरात है। तुम्हें अल्लाह ने मोतदिल और मियाना रौ उम्मत करार दिया है, लितकूनु शुहदा अलन्नास, ताकि तुम दूसरों के लिए आइडियल और नमूने अमल बन सको, वयकूनु रसूलु अलैकुम शहीदा, और रसूल तुम्हारे लिए नमूने अमल और उस्वा आइडियल है। बहरहाल मौला जब मुत्तकीन की सिफात बयान करते, एक सिफत मुत्तकीन की ये बयान की है कि मलबसुहुम अल-इक्तिसाद, कि ये अपने तर्ज जिंदगी में अपने लाइफ स्टाइल में एतदाल और मियाना रवि से काम लेते हैं। जिंदगी का कोई मैदान हो ये एतदाल और मियाना रवि से दूरी अख्तियार नहीं करते हैं। खुदा बंदे मुताल से दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानो हम सब लोगों को जिंदगी में मियाना रवि
और इत्तेदाल से काम लेने की तौफीक इनायत फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।